कभी इतना खाया कि सांस भारी हो गई। और भेजो पिज्जा, मैं रेडी हूँ। भाई थोड़ा जगह हमें भी दे दे। मैं एनर्जी बना रहा हूँ। एनर्जी ठीक है, पर ब्रीथ भी करने दे। ओवर ईटिंग से डायफ्राम दबता है, जिससे ब्रीदिंग हैवी लग सकती है। कम खाओ नहीं, सही खाओ।